अस्सलाम वालेकुम जी सब भाई, कैसे हैं? ठीक ठाक हैं, खरीद हैं भैया। ये टेडी पट्टियाँ लेके हूँ आप लोगों के लिए, ठीक है। सारे वीआईपी चीज़ें हैं, ठीक है। टोटल 7 पीस हैं ये चेक कर लें माशाल्लाह। एक से बढ़कर एक पीस है, ये क्वालिटियाँ चेक कर लें। 7 के 7 पीसों का शौक कर लें, ठीक है। इनमें 4 मेरे ख्याल से पट्टियाँ हैं और 3 पट्टे हैं, ठीक है। ये शौक कर लें, बिल्कुल साफ आंखों के होंगे सारे पीस, कोई डोरे शोरे वाला पीस नहीं होगा इनमें। ये क्वालिटियाँ आपके सामने हैं, ठीक है। ये चेक कर लें, एक एक पीस का तसल्ली के साथ शौक करें। टोटल 7 पीस हैं, ठीक है। ये चेक कर लें। ये जिस भाई की समझ में मुझसे रब्ता कर दें। नंबर मेरा नोट कर लें 030390748995। लोकेशन अब्टाबाद है, कार्गो में राल पाकिस्तान अवेलेबल है। इस तरह की चीज़ें आपको किसी ने भी नहीं देनी, ठीक है, जो रेट मैं दूंगा। ये चेक कर लें माशाल्लाह। कोई पीस ऐसा नहीं है इनमें जो 3000 पर से कम वाला हो, ठीक है। ये 7 पीस हैं। ये जिस भाई की समझ में आए मुझसे रब्ता कर ले। नंबर मेरा 030390748995। लोकेशन अब्टाबाद है, कार्गो में राल पाकिस्तान अवेलेबल है, ठीक है। ये चेक कर लें माशाल्लाह। 15,000 रुपये की डील है ये 7 पीसों की, 15,000 रुपये में मिल जाएंगी। जिस भाई की समझ में आए मुझसे रब्ता कर ले माशाल्लाह। क्वालिटियाँ चेक कर लें, सारे साफ आंखों में, साफ नोकों में, हर चीज़ क्लियर होगी, ठीक है। ये चेक कर लें माशाल्लाह। 4 पट्टियाँ हैं, 3 पट्टे हैं इनमें। ये चेक करें माशाल्लाह, ठीक है। ये 7 पीस हैं, 15,000 रुपये के मिल जाएंगे। जिस भाई की समझ में आए मुझसे रब्ता कर लें। ये चेक कर लें माशाल्लाह। ठीक हो गया, क्लियर हो गए सारे बच्चे आपको। साफ आंखों में हेल्थी एक्टिव पीस होंगे सारे के सारे माशाल्लाह। क्वालिटियाँ चेक कर लें। ये जिस भाई की समझ में आए मुझसे रब्ता कर लें।